13th day of Faculty Development Program Way Forward Project organized by Center of Mass Communication, University of Rajasthan with collaborative partnership UNICEF Rajasthan started with the first technical session on data journalism by Dr. Uma Shankar Pandey. A decision has been made. We decided is much stronger, much more impactful, much clearer, much active. लेकिन अब वो कहते हैं the decision has been made. ये जो noun था decided इसको हमने sorry ये जो verb था strong verb we decided इसको हमने noun बना दिया decision. A suggestion has been forwarded. They suggested. So nominalization is a problem with writing. Because it unnecessarily and abstract by nature to abstract tangible नहीं है. The proposal has been forwarded. We proposed that this be done. So these are one of the things that's from a wonderful book called Style Towards Clarity and Grace. So if you can find that, because writing style is something that has a lot of effort behind that. It doesn't just come naturally, A lot of natural. Better that even Sachin Tendulkar practice 10 hours a day. So it's not something that you're born with. A lot of very good researchers, they can't become great researchers because they start believing in the myth of their goodness. So the point is about getting to know these things. So that is one example. Instead of using decision, if you say we decided stronger, a good English writing is all about good, strong, lively image and using verbs. All good writers. I would advise you to read M.G. Akbar. I'm partial, but please, just see the way, the sentences are, just modulated and people, and it creates. Or even, anybody, Naipaul, anybody. Just see, it's all about strong verbs. Probably we don't notice that. So if we go out of the abstract noun, which is a nominalization, and which again is, if you're doing critical discourse analysis, a lot of these things, a lot of content analysis goes on to, some different areas. One of the areas is critical discourse analysis. So if you see a nominalization in somebody's, speeches, then that can relate to the person's personality also. Same with your Facebook posts. There are five basic personality types. Openness, consciousness, extroversion, agreeableness and neuroticism. So there are five different types. The personality of the person is reflected in his Facebook profile. There's a book called Snooping by... we'll talk about books later because there are so many books that we've already talked about. So that is reflected in the language. That is reflected in your social media behavior. So it is all a reflection of that. So nominalization also, points out to a different kind of, personality or a different kind of image that you want to acquire. Because social media gives you the power to acquire any kind of a personality you want to. The second session was taken by Professor K.B. Kothari, Managing Director of Pratham Rajasthan Chapter. The influence on a great at the political levels as policy maker or at the level of ordinary citizen. हम फिर जाते हैं सरपंचों के पास जाते हैं सरपंचों को रिपोर्ट देते हैं कि आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये हालत है सरपंच कहता है कि आप कैसे कहते हो कि हमारा बच्चा वो कह रहा है मेरा लड़का आठवीं में जाता है आप कहते हो पढ़ा नहीं आता इसको तो हम कहते हैं आपको लड़के को बुलाओ हाँ आप ये पढ़ के दिखाओ हमको और वो लड़का आठवीं में या सातवीं में पढ़ रहा है एक पैराग्राफ हिंदी का बिना अटके हुए नहीं पढ़ सकता है अक्सर हालत ये है पढ़ने का क्योंकि ये फाउंडेशनल स्किल है यू सी यू माइंड यू You cannot learn anything if you cannot read it properly. And if you cannot do simple arithmetic, you cannot learn anything. इस पर कोई dispute नहीं होना चाहिए कि बच्चा अगर मैं पढ़ना नहीं आता जो पाँचवीं का लड़का है वो दूसरी की क्लास की टेक्स्ट बुक नहीं पढ़ सकता आप क्या पढ़ाओगे उसको इसी सो इट्स सो क्लियर इन टर्म्स ऑफ कम्युनिकेशन का सरपंच कई बार कई लोगों के सरपंच के पास हम लोग जाते हैं तो उनको कहते हैं कि तो वो खुद कहता है कि ये ऐसी हालत है मेरे स्कूल की तो मैं कुछ करना चाहता हूँ कई सरपंचों इनिशिएटिव करके करते हैं कई कलेक्टर्स इश्यू करते हैं एक्चुअली इंडिविजुअल हमारे इससे सिग्मा का आप करो कि स्कूल का काम करो द थर्ड सेशन ऑफ द डे बिगिंस विद द रूरल स्टोरीज बाय नयन भारत प्रोफेसर एट सेंटर फॉर मास कम्युनिकेशन यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान मजबूत दायरा है कि हम रिपोर्ट कर सकते हैं
और कोई चुनौती या चैलेंज या प्रतिस्पर्धा इसलिए नहीं कि लोग रिपोर्ट नहीं कर रहे हैं। जब रवीश कुमार की बात आती है तो कुछ नहीं कर रहे, खाली जर्नलिज्म कर रहे हैं जिस पे उनकी तारीफ हो जाती है, क्योंकि बाकी लोग वो नहीं कर रहे हैं। मैं खूब जगह घूमता हूँ और मुझे बहुत लोग गाँव से कस्बे से फ़ोन करते हैं और वो बताते हैं हमें कि हमारे इलाके में ऐसा हो गया है। जब मैं उनसे कहता हूँ कि आप स्थानीय पत्रकारों से बात कीजिए, बोला हम कर चुके हैं लेकिन वो छाप नहीं रहे हैं। और रिपोर्टर से पूछो तो कहता है मुझे पता ही नहीं ऐसी कोई घटना हुई है क्या, क्योंकि आप जानबूझ के जानना नहीं चाहते हो। नोम चॉम्स्की ने कहा कि लोग ये नहीं जानते हैं कि क्या कुछ हो रहा है, और उससे भी बुरा ये है कि वो ये नहीं जानते कि वो जानते नहीं हैं। उसमें हमारे पत्रकार भी शामिल हैं। इसके बरक्स एक तस्वीर भारत में ये भी है, जैसे एक शायर ने कहा, जान के हैं कितने अनजाने लोग, सब कुछ जानकर भी हैं कितने अनजाने लोग, जानते हुए भी न जानना। या हेलेन केलर ने कहा कि मुझे अंधेपन से भी बुरा लगता है कि इंसान की आँखें उसको दिखता नहीं है। तो हमारे मीडिया के पास वही है जो हेलेन केलर ने कहा, सब कुछ है लेकिन दिख नहीं रहा है। मिसाल के तौर पे हमारे जयपुर के बगल में एक गांव है नींदड़, वहाँ सरकार का दिल आया उनकी ज़मीनों पर, और डेवलपमेंट के नाम पर उनकी ज़मीनें वो छीनना चाहते थे। उन्होंने एक यूनिक प्रोटेस्ट किया, उन्होंने गड्ढे खोदे, उन गड्ढों में खुद को धंसाया और लंबा आंदोलन किया। मैं इस बात के लिए तसल्ली थी मुझे कि सरकार उनकी मांग नहीं मानेगी, क्योंकि ज़मीन एक संवेदनशील मामला है, सरकार उसके लिए एडी चोटी का जोड़ लगाती है। मैं गया, मुझे मंजर दिखाई दिया कि आप कल्पना कीजिए एक धरती पर लोग ज़मीन में धंसे हुए गड्ढा डाल के समाधि की मुद्रा में। तो सब ने अपने अपने ढंग से बयान किया, पर हमने उस तरह से बीबीसी के लिए बयान किया कि वो धरती है जहाँ या तो इंसानी बस्तियाँ नज़र आती थी या दरख्त के साए में पेड़ पौधे नज़र आते थे। अब ज़मीन में लोग धंसे हैं, हर जगह नरमुंड दिखाई देते हैं। वो किसान है जो खुद को मौत को समर्पित करने के लिए अपनी ज़मीन के लिए आए हैं। फिर वो किसान की बाइट एक एक करके सबकी वेदना थी कि हमारी यादें जुड़ी है। हमारे लिए गाँव एक महज आवासीय इकाई नहीं है, ये हमारी स्मृतियों का केंद्र है। हमारे पुरखों ने यहाँ जीवन जिया है, हमारे बच्चे का मुंडन हुआ है, हमने शादियाँ देखी है, हमने रिचुअल्स देखे हैं, हमने पूजा की है, और हमने खत्म इस तरह से किया कि किसान के बाहों में उसके हाथों में सामर्थ्य बहुत है, उसका वश चलता तो धरती को अपने दामन में भर लेता, लेकिन वो मजबूर है, धरती को अपनी बाहों में नहीं समेट सकता। इन्हीं खेतों पर जब वो हल की लकीर खींचते थे तो बीज को अशर्फियों की तरह बिखेरते थे और उससे पैसे आते थे। किसान ये ज़रूर पूछता है इस मकाम पे खड़े होके कि जब भी हिंदुस्तान में कोई तरक्की की योजना बनती है उसमें मेरी ज़मीन को ही शामिल क्यों किया जाता है। शायद इसका सरकार कोई जवाब देगी। एक कहानी थी साधारण सी, उसको आप कैसे कह सकते हो। राजस्थान में सरकार का शिक्षा विभाग एक मैगजीन निकालता है, उस मैगजीन में औरतों को सलाह दी गई, ये अभी की बात है, कि उनके सेहत के लिए ज़रूरी है कि वो चक्की चलाएं। सबने रिपोर्ट की, एक साधारण बात थी, हमने कहानी को ऐसे ही बयान किया है उन सब की बाइट के साथ में कि शिक्षा विभाग को यकायक औरतों के स्वास्थ्य का ख्याल आया है, वो चाहते हैं कि तंदुरुस्त रहे और चक्की चलाए। लोग चक्की को भूल चुके थे, चक्की एक बीती बात है जब औरतें अनाज को आटे में बदलती थी और पकवान और खाना बनाती थी। शिक्षा विभाग ने यकायक उस चक्की को याद दिला दिया जो या तो आज मुहावरों में है या कबीर के दोहों में है। An interactive session ends with the vote of thanks delivered by Mr. दिलीप कुमार। रोज मर रहे हैं यहाँ कुर्सी के वास्ते, जो देश के लिए जिए मरे, ऐसा एक इंसान चाहिए मुझे, देश में भगवान नहीं इंसान चाहिए।